तो हेलो दोस्तों, आप देख रहे हैं इनविंसिबल वन। तो दोस्तों, अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब कीजिएगा। सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन जरूर दबाना, जिससे आपको सारी नोटिफिकेशन आ जाएं। दोस्तों, मेरे इंस्टाग्राम आईडी का लिंक और साथ मेरे रेफरल प्लेलिस्ट का लिंक डिस्क्रिप्शन में, तो उसे एक बार जरूर चेक कीजिएगा। तो अगर आपको रेफरल्स पसंद आती हैं तो आपको मेरा चैनल बहुत पसंद आएगा। एंड गाइस, अगर आप ऑल ओवर इंडिया किसी भी टाइप की एयरगन, साउंड गन्स, एयरगन एसेसरीज, ऐसी कोई भी चीज़ बाय करना चाहते हैं तो नंबर आपकी स्क्रीन पे आ रहा है, व्हाट्सएप करके बाय कर सकते हैं। तो बाय करने के लिए व्हाट्सएप जरूर कीजिएगा। तो दोस्तों, मेरे पास दो एयरगन्स हैं जिनमें फाइबर का स्टॉक है, आर्मर एंड प्रेसी होल। ठीक है गाइस, एंड मैंने वुड स्टॉक वाली भी 3-4 गन्स यूज की हुई हैं। तो गाइस, मेरे एक व्यूअर हैं, उन्होंने मेरे को कहा भाई कि आर्मर में प्लास्टिक स्टॉक है, फाइबर स्टॉक है, तो यार इसकी फील कैसी है, प्लास्टिक की फील कैसी है। और यार मेरे को प्लास्टिक वाली गन अच्छी नहीं लगती, इस पे ग्रिप कैसी है, इसकी फील कैसी है। एंड मुझे वुड ज्यादा पसंद है। तो मैंने कहा चलो एक वीडियो बना ही देते हैं कि फाइबर के अंदर क्वालिटीज क्या है और वुड के साथ इसका कंपैरिजन कैसा है। क्योंकि गाइस, मैं फाइबर की गन्स भी काफी टाइम से यूज कर रहा हूँ एंड वुडन गन्स भी मैं यूज कर चुका हूँ। तो चलिए दोस्तों, शुरू करते हैं। तो सबसे पहली बात गाइस, अगर वुड की बात कर लें तो गाइस, वुड बहुत ही नेचुरल मटेरियल है। इससे एयरगन के स्टॉक्स बहुत टाइम से बन रहे हैं। एंड गाइस, इसकी वुड का एक फायदा ये है कि आप इसको घर पे ही शेप दे सकते हैं सैंड पेपर के साथ, इस पे ऑयल लगा के इसकी पॉलिशिंग कर सकते हैं। पर एक प्रॉब्लम जो वुडन स्टॉक में है, ये टेम्परेचर चेंज होने से मुड़ भी सकता है और क्रैक भी बहुत जल्दी आता है। ठीक है, तो अब चलते हैं। पर एक फायदा है वुडन स्टॉक का कि अंदर से बिल्कुल भारी होता है, पूरी सॉलिड वुड होती है वुडन स्टॉक्स में। ठीक है, तो गाइस अब चलते हैं फाइबर के स्टॉक्स की तरफ। चलिए दोस्तों, फाइबर के स्टॉक्स के बारे में आपको मैं कुछ बताता हूं। तो गाइस, हाँ, फाइबर के जो स्टॉक्स होते हैं उनकी जो फिनिश होती है वो काफी प्लास्टिक की होती है, ऐसा लगता है प्लास्टिक टच कर रहे हैं। एंड स्पेशली अगर प्रेसियोल की बात करूं तो बिल्कुल प्लास्टिक जैसा फील है इसका। एंड पर इस पे ग्रिप भी नहीं आएगी। पर इस पे इन्होंने से ये देखो, ये डिजाइन सा दिया हुआ है जिससे इस पे ग्रिप आ जाती है, स्टिपलिंग की हुई है। ठीक है, एंड जो जैसे वुड होती है, सॉलिड होती है ना, ये अंदर से खोखला है। ये खोखला अंदर से मैंने खोल के देखा हुआ है, ये सॉलिड नहीं है। ठीक है, एंड अगर आर्मर की बात करूं तो ये इसका जो इसकी जो फाइबर की क्वालिटी है, और ऐसा नहीं कह रहा कि इसकी प्रेसोल की क्वालिटी अच्छी नहीं, प्लास्टिक क्वालिटी इसकी बहुत अच्छी है। आर्मर की फाइबर की क्वालिटी भी बहुत अच्छी है। एंड इसमें एक बात ये है कि इसमें ग्रिप ज्यादा है क्योंकि ये थोड़ा सा रफ मटेरियल से बना हुआ है। एंड इसमें भी इसका भी जो स्टॉक है, मैंने यूज करके देखा, हॉलो है, अंदर से खाली है। पर इसकी फाइबर की क्वालिटी भी बहुत अच्छी है। एंड बस इसमें इसके फाइबर के अंदर एक प्रॉब्लम है, ग्रिप तो बहुत अच्छी है पर यहां से थोड़ा सा पतला है, ये आगे वाली साइड से। ठीक है, बाकी प्लास्टिक क्वालिटी बहुत अच्छी है। और गाइज, मैंने प्लास्टिक की एक बार नोटिस किया गाइज, धूप में रखो, धूप में इफेक्ट आएगा वैसे, पर पानी लग जाए, टेम्परेचर चेंज हो, कोई इफेक्ट नहीं आता, मुड़ता नहीं है। ठीक है, स्क्रूज को अच्छे से पकड़ के रखता है। एंड सबसे बड़ी गाइज, मॉड्युलैरिटी बहुत है। ये देखो आर्मर के अंदर, अब मेरे को थोड़ी ग्रिप छोटी लग रही थी, ग्रिप तो अच्छी थी पर छोटी लग रही थी, मैंने बड़ी ग्रिप लगवाई है तो बहुत आराम से हाथ आता है। ये सिर्फ प्लास्टिक स्टॉक वाली गन्स में हो सकता है, लकड़ी की गन में ऐसा नहीं हो सकता। इन पे वेदर का इफेक्ट नहीं पड़ता। इन प्लास्टिक पे अगर गिर भी जाए तो टूटने का चांस कम है, क्रैक होने का चांस कम है। आप मॉड्युलैरिटी मतलब आप चीजें अटैच कर सकते हो। एंड अगर आपने इस पे पेंट करना तो शायद आप पेंट भी कर सकते हो, पर ऐसा मैं रिकमेंड नहीं करूंगा क्योंकि अगर आप अच्छे पेंटर नहीं हो तो आप अपने गन के स्टॉक को खराब कर सकते हो। बाकी अगर वुड से कंपेयर करें तो इसकी बस एक चीज ऐसी है कि इस पे क्या कहते हैं, अगर घर पे आप इसको पॉलिश नहीं कर सकते, घर पे इसको शेप नहीं दे सकते। वुडन स्टॉक को आप काफी काम खुद भी कर सकते हो। पर अगर मैं प्लास्टिक की क्वालिटी की बात करूं तो गाइस, सस्ता प्लास्टिक होता है ना, तो उसकी क्वालिटी खराब होती है। अब ये गन्स प्लास्टिक में तो लोगों को लगता है कि यार बहुत सस्ती क्वालिटी का प्लास्टिक है, पर गाइस प्लास्टिक में भी क्वालिटीज होती हैं। और जो स्टॉक बनते हैं काफी अच्छे प्लास्टिक से बनते हैं। ये देखो, इसका नीचे वाला पार्ट चाहे हॉलो है, वो सिर्फ वेट बचाने के लिए, पर ऊपर वाला पूरा सॉलिड है। एंड गाइस, इसकी लुक कितनी अच्छी है, ऐसी लुक वुड में नहीं आएगी। इसकी ग्रिप भी बहुत अच्छी, क्योंकि चलो वैसे स्मूथ है मटेरियल पर स्टिपलिंग दी हुई है, कलर काफी अच्छा, काफी सॉलिड बिल्ड गन है। और इसके अंदर जो प्लास्टिक क्वालिटी है बहुत बेहतरीन है, बहुत अच्छी है, बिल्कुल भी स्मूथ नहीं है। इसके अंदर देखो ऐसे डिजाइनिंग दी हुई है बिल्कुल, ये सिर्फ प्लास्टिक में बन सकती है, इसलिए आपको ग्रिप बहुत अच्छी आती है जब इसको आप यहां से पकड़ते हैं। साथ में इसमें आप चीक रेस्ट, राइजर्स एंड ये इसको जो एक्सटेंडेड ग्रिप है, ये सब कुछ आप इसमें लगा सकते हैं। तो ये काफी बेहतरीन चीज है। एंड इनका प्लास्टिक का स्टॉक ही इनके ट्रिगर्स को कवर करता है दोनों गन्स में। तो हाँ जी गाइस, ऐसी कोई प्रॉब्लम नहीं है कि प्लास्टिक की गन है तो वुड से अच्छी नहीं है, दोनों के अपने अपने फायदे हैं। एंड मैं दोनों को यूज कर चुका हूं और
काफी टाइम से मैं प्लास्टिक गन्स को भी यूज कर रहा हूं, तो मैं कह सकता हूं अगर ड्यूरेबिलिटी चाहिए तो प्लास्टिक इज बेस्ट। क्योंकि गाइस अगर वुड की क्वालिटी जैसी मर्जी हो, वुड देखने में जितनी मर्जी अच्छी लगे, पर वो क्रैक हो सकती है, गिर जाएगी तो क्रैक होगी। गाइस मेरे पहले मेरे पास एक गन थी, तो उसका जो पीछे वाला स्टॉक था उसमें क्रैक आ गया था। तो हाँ, वुड अच्छी चीज है, अगर पर वुड को थोड़ी मेंटेनेंस ज्यादा चाहिए यार। वुड को अगर आप मेंटेन कर सकते हो, स्पॉइलिंग कर सकते हो, उसको आराम से रखोगे तो वुड बहुत बेहतरीन चीज है। आज से 20-25 साल बाद भी वुड बहुत अच्छी लगेगी देखने में। ये बात को मैं अच्छे से एक्नॉलेज करता हूँ, ये बात मैं मानता हूँ। पर गाइस अगर लो मेंटेनेंस गन चाहिए ना, जिसको आपको ध्यान ना रखना पड़े पर वो टूटे भी ना और देखने में सेम लगे, तो प्लास्टिक इज बेस्ट। क्योंकि प्लास्टिक पे इन्वायरमेंट का कोई फर्क नहीं पड़ता। तो आई होप आपको वुड और प्लास्टिक स्टॉक्स में फर्क पता लग गया होगा और आपको मेरी वीडियो पसंद आई होगी। तो थैंक्स फॉर वॉचिंग गाइज, लाइक शेयर सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन दबाइए, अपने दोस्त के साथ भी वीडियो शेयर कीजिए। कुछ भी बाय करना चाहते हैं तो नंबर व्हाट्सएप नंबर स्क्रीन पे आ रहा है, मुझे पर्सनल मैसेज करना तो इंस्टाग्राम की आईडी का लिंक डिस्क्रिप्शन में है, मेरी एयरगन प्लेस का लिंक डिस्क्रिप्शन में, आप वहां जाके देख सकते हैं। थैंक्स फॉर वॉचिंग गाइज, होप लाइक माय वीडियो, लाइक शेयर सब्सक्राइब, क्लिक द बेल आइकन। कुछ भी बाय करना है तो नंबर स्क्रीन पे आ रहा है। बाय।